यार दोस्त कमाल के होते हैं। व्हाट आर योर फीलिंग यू कैन से इट। वो अगर पूछे कि तू कैसा है, आप उसे कह सकते हैं आज अच्छा नहीं चल रहा यार। दोस्त एक जप्पी मारता है, कहता बैक चल, ऐसे नहीं रहेगा तू। दोस्त खास होता है क्योंकि दोस्त के सामने आपको बन ठन के नहीं जाना पड़ता। दोस्त आपको देखता है और आपके दिल की बात समझ लेता है। दरअसल अच्छे दोस्त के लिए ना आपको सीवी चाहिए, ना बड़ा घर, ना बड़ी गाड़ी,